गाइस आज मुझे घर के पीछे ये छोटा जेसीबी मिला। बस यही नहीं, इसके सामने एक रिमोट कंट्रोल पड़ा था और ऐसे करते करते इतना बड़ा जेसीबी मिल गया और इसको लेके मैं अपनी स्टूडियो में चला गया। लेकिन इतना बड़ा जेसीबी जंगल में किसने फेंका? ये छोटा जेसीबी बड़ा जेसीबी का भाई लग रहा है। और गाइस ये तो रिमोट कंट्रोल जेसीबी है, लेकिन यार ये जेसीबी तो चलता ही नहीं है। अभी मैं इसको लेके करूँ क्या? क्या करूँ क्या करूँ क्या करूँ? अरे हाँ, चलो इसको खोल के ठीक करते हैं। अरे देखा, फिर से लाइक करना भूल गए, जल्दी से लाइक कर दो। देखो कितना मजा आता है। गाइस इसके अंदर बैटरी नहीं है, बैटरी लगा के देखा फिर भी नहीं चल रहा। अब तो इसको खोल के ही देखना पड़ेगा। अरे यार ये स्विच का वायर टूट गया है, इसको लगा दूंगा। और हाँ, अगर आप बॉय हो तो वीडियो को एक लाइक कर दो और गर्ल हो तो कमेंट पे #गर्ल लिख दो। गाइस ये जेसीबी कमाल का चलता है और इसको चलाने में